अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए मैं आया हूँ कि बहुत से भाई रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप हमें बताएं कि फॉरेन ऑफिस में जो टेस्ट हो रहे हैं टाइपिंग के, स्टेनोटाइपिस्ट के और एफआईए में, वो लेसन्स के बारे में आप हमें थोड़ा गाइड कर दें। आज मैं आपको उनके बारे में गाइड करूँगा कि कॉमन वर्ड्स आ रहे हैं या रशिया और दिस यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट जो उनकी वार चल रही है उसके मुतालिक आ रहे हैं। तो काइंडली पहले आप टाइपिंग चेक कर लीजिए, फिर मैं उसके बाद आपको थोड़ी सी ब्रीफिंग दूंगा, तो फिर आपको बताऊंगा। ये कुछ भी पैसा है तेरे अकाउंट उसकी सेंड कर दो। नंबर में सेंड करिए ना ये पैसा। मैसेज में सेंड कर दें।